तो कैसे हैं आप लोग। तो चलिए शुरू करते हैं। जोहार। जाम पे लेते हैं ना। अभी और मांझी में है, मधुबन के पास एक जाम लगा हुआ है, क्योंकि आज सहूर मनाया जा रहा है। और मांझी में हर साल इसी तरह जाम लगा रहता है। मेला तो कभी गए नहीं देखने, फर्स्ट टाइम जा रहा हूँ। देखते हैं कैसा रहता है रवि और मांझी का सहूर मेला। एक तरफ बहुत जाम लगा हुआ है, देखिए स्कूल बस फंसा हुआ है। तो मधुबन होटल के सामने खड़ा होकर जुलूस का इंतजार कर रहे हैं। देखिए जुलूस आ गया है। ठीक है।